बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ उस्माना, लेके आई हूँ आपके लिए टेस्टी कुकिंग यूट्यूब चैनल, जिसमें हम बना रहे हैं बहुत मज़े मज़े के खाने, बहुत इजी सी रेसिपीज़ जो माशाल्लाह से आपको बहुत पसंद आ रही हैं और इंशाल्लाह ताला आइंदा भी बहुत पसंद आने वाली हैं। तो आज की रेसिपी शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे प्लीज़। थैंक यू, जिन्होंने कर दिया बहुत बहुत शुक्रिया, जो करने वाले हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब पे, आप सब पे अपना खासुल ख़ास रहमो करम फरमाए। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। जी व्यूअर्स, आज की रेसिपी है चिकन और पालक का सालन विद क्रीम। हम इसमें थोड़ी क्रीम ऐड करेंगे जिसके साथ ये बहुत मज़े का बनता है। चलिए देखते हैं किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। 1 किलो पालक ली है मैंने, जिसको अच्छी तरह से धो के काट लिया है। एक छोटे साइज़ की प्याज है जिसको हमने रफली काट लिया है। एक छोटे साइज़ की गट्ठी ली थी प्याज लहसुन की, जिसको हमने छील लिया है। ठीक है। 1 टेबल स्पून जो है वो अदरक का पेस्ट है। एक दरमियाने साइज़ का टमाटर है, काट लिया है। 2 से 3 अदद हरी मिर्चें हैं, काट ली हैं। 1 टेबल स्पून क्रीम है, मिल्क पैक क्रीम ली है मैंने। आप घर की क्रीम भी ले सकते हैं, जो घर में दूध पे बलाई आती है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। आधा किलो मैंने चिकन लिया है। और स्पाइसेस में है नमक हस्बे जायका, सुरख मिर्च पाउडर 1 टीस्पून है, थोड़ी सी हल्दी है, थोड़ा सा गरम मसाला है, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च है, थोड़ा सा ज़ीरा है और थोड़ी सी 1 चुटकी के करीब अजवाइन है। स्पाइसेस आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ। कढ़ाई में 1 गिलास मैंने पानी डाल लिया है और इसमें हम ये सारी चीज़ें ऐड कर देते हैं। प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर और हरी मिर्चें। इसको सिंपल ढक के हम मीडियम फ्लेम पे 15 से 20 मिनट के लिए पकने देते हैं। ये अच्छी तरह से उबल जाएंगे, बॉयल हो जाएंगे, गल जाएंगे, फिर हम इनका पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए मीडियम फ्लेम ऑन कर दी है मैंने और इसको पकने के लिए रख दिया है। मैं आपसे मिलती हूँ 15 मिनट के बाद। जी व्यूअर्स, ये देखें प्याज, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चें अच्छी तरह से गल चुकी हैं। अब मैं ऐसे चम्मच के साथ ही इनका जो है वो पेस्ट बना लेती हूँ और इनका पानी खुश्क हो जाता है। फिर नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। जी व्यूअर्स, पानी खुश्क हो चुका है। अब मैं इसमें हाफ कप के करीब ऑयल डाल रही हूँ। ठीक है। ऑयल डाल के इसमें सारी स्पाइसेस ऐड कर देते हैं। मसाले जो मैंने आपको बताए थे शुरू में, ये ऐड करने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पे हम 10 मिनट के लिए भूनते हैं। तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं मुझे इसको भूनते हुए। अब मैं इसमें क्रीम ऐड कर रही हूँ। एक टेबल स्पून भर के जो है वो हम इसमें क्रीम डाल रहे हैं। ये डाल के फिर आपको दिखाती हूँ। जी, क्रीम ऐड कर दी है। इसको अच्छी तरह से भून के फिर इसमें चिकन ऐड करते हैं। क्रीम डाल के मसाला हमने अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं इसमें चिकन ऐड कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे चिकन को हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। फिर इसमें पालक ऐड करेंगे। इसको भूनते भूनते मैं आपको दिखाती हूँ।
जी मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, ये देखें चिकन अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं इसमें पालक ऐड करती हूँ। ये देखें कितनी अच्छी तरह से मसाला भुन रहा है और चिकन भी अच्छे तरीके से भुन गया है। अब मैं पालक ऐड करके फिर आपको दिखाती हूँ। जी पालक ऐड कर दी है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके बिल्कुल लो फ्लेम पे मैं इसको दम पे पकाती हूँ। पानी हमने इसमें ऐड नहीं करना क्योंकि पालक जो है वो अपना ही पानी छोड़ देती है, अपने पानी में ही पकती है। ये देखें मैंने बिल्कुल लो फ्लेम कर दी है और इसको पकने देते हैं पालक गलने तक। साथ में मैं आपको दिखाती रहूँगी। जी व्यूअर्स, ये देखें पालक का अपना पानी ही हो जाता है। ये देखें अभी मैं इसको पकने देती हूँ, ये गलती है अच्छी तरह से, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। जी व्यूअर्स, ये देखें पालक हमारी अच्छी तरह से गल गई है। ये देखें और ये बिल्कुल तैयार है बन के। अब जस्ट मैं इसको 5 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे दम देती हूँ और उसके बाद इसको डिश आउट करते हैं क्रीम के साथ। मज़े से खाएंगे, बहुत मज़े की बनी है माशाल्लाह से। चलिए मैं इसको 5 मिनट के लिए दम दे देती हूँ, फिर आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। जी मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, फाइनली हमारा क्रीमी पालक चिकन का सालन तैयार है गर्मा गर्म तंदूर की रोटी के साथ। और एक्स्ट्रा क्रीम मैंने इसके ऊपर डाल दी है जिसके साथ ये बहुत मज़े का लगता है। आप मेरी ये रेसिपी इसी तरह से ट्राई करें और मुझे अपने कमेंट में बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मैं मिलती हूँ आपसे इंशाल्लाह ताला कल एक नई रेसिपी के साथ। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करिएगा। गलती कोताही हो गई हो तो माफ़ करिएगा, इनकरेज करिएगा, डिस्करेज मत करिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मेरी दुआओं में मेरी यूट्यूब फैमिली हमेशा रहती है। अल्लाह पाक हम सब पे, आप सब पे अपनी खैर व आफियत रखे, लंबी ज़िंदगी दे, सेहत के साथ दे। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।